इनक्यूबेटर द्वारा निकाले गए चूजे, जो कि इनको 20 दिन पूरे हो चुके हैं। इसमें हमने 2 दिन पहले ह्यूमिडिटी की मात्रा बढ़ाई थी, जिसमें हमने 32 डिग्री सेंटीग्रेड का हीटर लगा दिया, जो कि ह्यूमिडिटी बनाता है। और ह्यूमिडिटी बनने के बाद इनमें थोड़ा सा नमी मिलती है। नमी मिलने में क्या होता है, अंडा थोड़ा मुलायम हो जाता है, और मुलायम होने के बाद फिर इसमें चूजे बहुत आसानी से निकल आते हैं। अब देखते हैं कि चूजे निकले या नहीं। अब देखिए, मैंने इसको ओपन किया, खोला, और इसमें चूजे निकल आए। चूजे जब निकल आए हैं तो इनके खाने पीने का इंतज़ाम भी हमको करना होता है। पहले पानी, उसके बाद थोड़ा सा मक्के का दाना, और इनका रहने का इंतज़ाम इंक्यूबेटर में ही रहता है। 3 दिन इंक्यूबेटर में रखने के बाद फिर हम इसको चेंज करते हैं। फिर ये यहाँ से सीधे अपने 32 डिग्री तापमान में चले जाते हैं, जिसके नीचे एक बल्ब होता है, वहाँ ये आराम से रहते हैं। इस तरीके का, ये देखो, ये बल्ब के नीचे हमने इनको छोड़ दिया। अब ये लगभग, एक जो बीच में लाल रंग का बच्चा है, ये करीब 7 दिन का हो गया है, और बाकी जो हैं अभी 3 दिन के हुए हैं। तो ये बड़ा दिख रहा है, बाकी सब छोटे नज़र आ रहे हैं। और ये पानी रखा हुआ कटोरी में, जिससे कि ये उस पर चढ़े ना पानी के बीच में, और ये दाना रखा हुआ है, जो कि आराम से ये खा पी रहे हैं। अब यहाँ पे ये लगभग 8 दिन तक रहेंगे, या 14 दिन तक, ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन तक। 15 दिन बाद हम यहाँ से इनको फिर मुर्गियों के साथ छोड़ देंगे, जिससे वहाँ पे ये दाना अपना मुर्गियों के साथ खाना सीख जाएंगे। अब हमने इसको डिब्बे में, बॉक्स में भर के इनको बाहर बरामदे में छोड़ दिया। अब ये देखो, मुर्गियों के साथ घूम रहे हैं, और आराम से मुर्गियों के साथ दाना खा रहे हैं। ये लगभग भी हो चुके हैं 7, 8, 9 दिन के। भागने का तरीका और चूं चूं करने का तरीका, ये सब मुर्गियों के साथ सीख जाएंगे। धन्यवाद।